मंजिलें उन्हें ही मिलती हैं जो तलाश करते हैं और कभी हार नहीं मानते। एक इंस्टीट्यूशन की जिम्मेदारी सिर्फ एजुकेशन देना नहीं होती, उन्हें देना होता है हाई क्वालिटी एजुकेशन कॉन्स्टेंटली, जिसे बच्चे कम्पीट कर सके हर वो नया चैलेंज जो उन्हें दुनिया भर में फेस करना पड़ता है। एक तरफ पेरेंट्स की उम्मीद और दूसरी तरफ बच्चों के सपने, अब ये सभी सच होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन अंडर द एबल लीडरशिप ऑफ डॉक्टर अब्दुल खदीर ने फिर से कर दिखाया जिसके लिए वो जाना चाहते हैं। जी हाँ, नीट टॉपर्स की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अब शाहीन ग्रुप बन चुका है। इस बार के रिकॉर्ड ब्रेकिंग नीट रिजल्ट्स इस बात की गवाही दे रहे हैं। ये कल्याण कर्नाटका या HK रीजन के लिए बड़े गर्व की बात है कि शाहीन ग्रुप बिदर के दो स्टूडेंट्स ऑल इंडिया के 100 रैंक्स के अंदर आ रहे हैं, और खास बात यह है कि उसमें से एक स्टूडेंट सिंगल डिजिट रैंक यानी 9th रैंक पर है, जो कि कर्नाटका स्टेट का फर्स्ट रैंक है, और वो है कार्तिक रेड्डी, जिन्होंने सिक्योर किए 710 मार्क्स। उसके बाद आते हैं अरबाज अहमद, जिनका ऑल इंडिया रैंक है 85 और इन्होंने सिक्योर किए हैं 700 मार्क्स। वादे करना एक और चीज होता है और वादों को निभाना एक और चीज होती है, और शाहीन ग्रुप अपने इस वादों को बरखूबी निभाती है। 400 से बढ़कर स्टूडेंट्स अब गवर्नमेंट मेडिकल सीट हासिल कर सकते हैं। ये कामयाबी बस रातों रात नहीं मिल सकती, ये कामयाबी मिलती है दिन रात के कई सालों की कंटिन्यू इंस्पिरेशन और कंटिन्यू गाइडेंस के बाद। एक टीम जो दिन भर काम कर रही है एक गोल को अचीव करने के लिए, जो खुले तौर पर जाहिर हो रहा है टॉप 100 रैंक्स के अंदर आने के बाद शाहीन ग्रुप बिदर। आइए देखते हैं कि टॉप आने वाले स्टूडेंट्स इस बारे में क्या कहना चाह रहे हैं। I am Karthik Reddy, a student of Shine Pure College. I've studied here for 2 years for 11th and 12th, and I'm feeling very proud and very delighted to tell you that I have scored 710 marks in NEET exam and my All India rank is 9th. So it's very unbelievable achievement for me. I never expected such a very good rank. So I would like to thank my parents, my brother, sister, and all my family members who kept me motivated all through this journey. I would specially like to thank Dr. Abdul Khadir sir, our chairman sir. He's such a motivating person. The way you hear him, like in 5 minutes will be very full of motivation and you want to achieve something very, very good. I would like to thank him. He used to come to our class weekly and he used to motivate us. He used to fill us with motivation. So we were filled with motivation and we could achieve very, very higher. And I would also like to thank Mukit sir. Always when we were in trouble, he used to help us. He used to ask if you have any trouble, you can call me. He always helped us. So I would like to thank them personally. Nobody has achieved it in Karnataka state at least. So I am the first person. I think it is very amazing feeling to represent Karnataka at national level. I am feeling very proud. So thank you. Hello everyone. Myself Mohammad Aghbaz Zabaz. I am a student of Shaheen PU College. I joined this institution in 11th class. Alhamdulillah, I thank to God Almighty ke Allah Taala mujhe is qabil banaya ke main aisa result la sakun. I feel proud to say that I have secured All India 85th rank and category 14th rank in OBC. Yes, it is right that it alone is not possible. It became possible because of the efforts made by the Shaheen staff. My special thanks to Chairman Dr. Abdul Khadir sir, who always motivated us. He used to come in class and whenever we feel depressed, he used to motivate us and we were full with motivation so that we can aspire high, we can aim high. So during this pandemic, everyone were worried what would be about studies. So most of the news channels, they're showing what would be the education. But Shaheen proves the best. They also help us during the lockdown period. They conducted regular meeting even in the lockdown period also. They conducted, so it proves that even lockdown, even corona cannot stop Shaheen. We are the best and we will be the best. आज का नीट का रिजल्ट बीदर और बीदर के आवाम में, पेरेंट्स में और शाहीन के स्टाफ में एक खुशियाँ लाया है। यकीनन सिंगल डिजिट रैंक, ऑल इंडिया 9th रैंक हमारे एक स्टूडेंट कार्तिक रेड्डी को मिला है, और साथ ही साथ अरबाज को 85th रैंक मिला है। इस तरह अराउंड 400 से ज़्यादा गवर्नमेंट मेडिकल सीट्स शाहीन के स्टूडेंट्स को मिल रहे हैं। यकीनन ये हमारे लिए खुशी के लम्हात हैं।
बहुत सारे बच्चे मेहनत करे, माँ बाप सपोर्ट करते रहे, लेक्चरर्स इंडिया भर में पढ़ाते रहे। ये लॉकडाउन में बड़े मुश्किलात का सामना करना पड़ा, ख़ास तौर पे इंस्टीट्यूशंस को, इंस्टीट्यूशन के जिम्मेदारों को, और डॉक्टर बनने के ख्वाहिश में नीट का प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स के लिए एक टफ टाइम था। ऐसे हालात में ये बच्चे मेहनत किए और इंडिया भर के स्टूडेंट्स, 15 लाख स्टूडेंट्स कोशिशें किए, और उसमें जो कुछ भी स्टूडेंट्स पास हुए हैं, रैंक लाए हैं, मैं मुल्क भर के सारे नीट अचीवर्स को मुबारकबाद दूंगा। हमारा मकसद, शाहीन का मकसद, सिर्फ डॉक्टर बनाना नहीं बल्कि एथिकल डॉक्टर बनाना है। एथिकल डॉक्टर्स की हमारे देश की ज़रूरत है, जो हमदर्दी से काम लें और जो है अपने नोबल प्रोफेशन को जस्टिफाई करने वाले डॉक्टर्स की ज़रूरत है, और हमारे शाहीन के कल्चर में रहकर पढ़ने वाले रैंक होल्डर्स जो डॉक्टर बन रहे हैं, वो हम बीदर और अतराफ में हमारे डॉक्टर्स को देख रहे हैं कि वो बड़ी हमदर्दी के साथ इस लॉकडाउन के पीरियड में, इस पेंडेमिक में, बड़ी ही हमदर्दी के साथ इंसानी खिदमत के जज्बे से वो काम कर रहे हैं, और ऐसे ही डॉक्टर्स की हमारे इस मुल्क को ज़रूरत है। इसके लिए मैं मुबारकबाद देता हूँ शाहीन के स्टाफ को, स्टूडेंट्स को और उनके पेरेंट्स को, कि वो आज बीदर में खुशियाँ लाए और कर्नाटका की हिस्ट्री का सबसे बेहतरीन नीट रैंक कार्तिक रेड्डी का आया है। और मैं इनके फादर को भी मुबारकबाद दूंगा और इनके तमाम वेल विशर्स और फैमिली मेंबर्स को भी मुबारकबाद दूंगा। लेकिन यहाँ के कल्चर, शाहीन के एफर्ट्स और शाहीन के कल्चर के हिसाब से एक बड़ा प्यारा रिजल्ट आया था, और वो चीज़ आज फिर दोहराई जा रही है। हिंदू मुस्लिम शाहीन की दो बाजू हैं, जो मैं मिसाल दिया करता था, वो आज वह साबित हो रही है। यकीनन ये हमारे लिए और इस मुल्क के लिए एक बेहतरीन एग्जांपल है। आज हमारे मुल्क को भाईचारगी और मोहब्बत की ज़रूरत है। जो इंस्टीट्यूशन ये है, इस ज़रूरत को, इस मुल्क की इस बड़ी ज़रूरत को पूरा कर सकते हैं इस मैसेज के साथ कि हम, हमारे देश को भाईचारगी, मोहब्बत की ज़रूरत है। ये एक हमारे मुल्क की बड़ी ज़रूरतों में से है। इसको और इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए इंस्टीट्यूशन अपना रोल प्ले करना चाहिए।